इस जगह से भी मैं आप लोगों से बात करूं और आप लोगों को मेरी नमस्कार जी दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। अगर आप भी बेस्ट वायरलेस माइक के बारे में अगर सोच रहे हैं, अगर आप लोगों को भी बेस्ट वायरलेस माइक अगर आप लोगों को चाहिए, तो मतलब यानी कि आप बहुत ही छोटे यूट्यूबर हैं, यानी कि आप बहुत अभी शुरुआत कर रहे हैं या आप लोगों ने शुरुआत करी है, हकीकत में अगर आप लोगों को अगर ज़रूरत है बेस्ट वायरलेस माइक की, तो आज मैं आप लोगों को बताऊँगा इस वीडियो के अंदर बेस्ट वायरलेस माइक के बारे में। जी हाँ दोस्तों, ये है देखिए ग्रीनारो का बेस्ट वायरलेस माइक। अभी आप लोगों को थोड़ा दिख नहीं रहा होगा, वीडियो पोर्ट्रेट है, इसके सारे लिंक वगैरह मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आइए हम इनसे बात करते हैं आप लोगों से। अभी मेरी आवाज़ कैसी आ रही है देखिए, इसके अंदर दो मिलते हैं, दो वायरलेस माइक मिलते हैं, एक यहाँ पे रहता है, एक यहाँ पे रहता है और एक यहाँ पे रिसीवर रहता है, जो कि रिसीवर अभी मोबाइल के अंदर कनेक्ट है और माइक अभी मेरे इसमें एक माइक इसमें है और एक माइक मेरे यहाँ पे लग रखा है। ठीक है, तो अभी मैं आप लोगों को थोड़ी टेस्टिंग करूँगा, क्योंकि यहाँ पे जो कि मेरी जो घर की जो ये थोड़ा मतलब इसका जो कि रेंज है 20 मीटर है। ठीक है, तो मैं आराम से आप लोगों से बातें करता हूँ, जैसे कि मैं सीधा ऐसे ही जाता हूँ। ठीक है, तो अभी दोस्तों मैं इस यहाँ पे खड़ा हूँ, अगर मैं यहाँ पे भी खड़ा हूँ आप लोगों से बातें कर रहा हूँ, अगर आप लोगों को क्लियर आवाज़ आ रही है तो ये काफ़ी अच्छा है। वैसे इसमें दे रखा है 20 मीटर, लेकिन वो तो बड़े बड़े कैमरा वाले जो कि जूम कर लेते हैं उनके लिए भी अच्छा है, लेकिन हम अपने लिए ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। देखिए अभी मैं कैसे बातें कर रहा हूँ, मतलब ये अपने लिए इसलिए अच्छा है क्योंकि हम इससे अच्छा वीडियो शूट कर सकते हैं, इससे हम इंटरव्यू शूट कर सकते हैं। जैसे कि एक मैं यहाँ खड़ा हूँ और एक किसी को यहाँ पर खड़ा कर दो, जिससे भी हम बात करनी है उसको यहाँ खड़ा कर दो और उनसे हम बात कर लेते हैं। यानी कि एक बेस्ट ग्रीनारो को बेस्ट जो कि ये माइक है काफ़ी अच्छा है। इससे हम ब्लॉगिंग कर सकते हैं, किसी का इंटरव्यू शूट कर सकते हैं, न्यूज़ के लिए काम में ले सकते हैं, कई सारी चीज़ों में काम आता है। और मेरे जो जानने वाले जो लोग हैं वो कमेंट करेंगे भाई बेरू भाई आपने पैसे खर्च कर दिए, तो मुझे मेरा मन नहीं दुख रहा है कि मैंने इसमें पैसे लगाए, तो मेरा जीव दुख रहा है भाई मेरे पैसे वेस्ट खर्च हो गए या कुछ ऐसा। तो मैं कहना चाहता हूँ मैंने जो भी पैसे लगाए मैंने सही जगह लगाए और आज दिन तक आप लोगों की कृपा से मैंने हमेशा पैसे को जो कि सही तरीके से यूज़ किया है। मुझे लगता है कि अब मुझे ये थोड़ा अपडेट करना चाहिए, तो भी किया। फैमिली की परेशानियों को परिस्थितियों को भी मैंने समझा और उसके बाद में मैंने धीरे धीरे अपडेट कर रहा हूँ। अभी तो बहुत सी चीज़ें अपडेट करना बाकी है, वो भी करेंगे धीरे धीरे, आप लोग सपोर्ट करते रहिएगा। तो चलिए इसका जो टेस्टिंग करते हैं। अभी देखिए मैं थोड़ा उल्टा होकर जाता हूँ, तो एक बार देखिए मैं इस जगह खड़ा हूँ। ठीक है, मैं इस जगह खड़ा हूँ और अभी आप देखिए मैं यहाँ पे खड़ा हूँ, पीछे जा रहा हूँ मैं थोड़ा, यहाँ पे देखिए मैं यहाँ तक तो आ गया था। अच्छा, इस तरीके यहाँ पे देखिए आवाज़ आ रही है आप लोगों को। तो अभी मैं पीछे मुड़ के भी अगर मैं बात करूँगा तो आवाज़ आप लोगों को आ रही होगी। ठीक है, कई सारे लोग बोलते हैं भाई आप लोग पीछे मुड़ के जब बात करते हो तो इसकी आवाज़ जो कि कट जाती है। नहीं, इसकी आवाज़ कटती नहीं है, इसकी आवाज़ कटती नहीं है, वो ज़्यादा दूरी पे अगर चले जाते हो ना तब कटती है। लेकिन यार आप लोग क्या देख रहे हो यार, दूरी किस में चाहिए आपको क्वालिटी बढ़िया चाहिए, आपको दूरी का आप लोग करोगे क्या। ठीक है, तो भाई आप लोगों को दूरी पे ध्यान नहीं देना है, आपको क्वालिटी पे ध्यान देना है कि आपको किस क्वालिटी में वीडियो किस क्वालिटी में आपको ऑडियो चाहिए। क्योंकि अगर आप भी यूट्यूबर हैं तो आप लोगों को पता होगा कि यूट्यूब पे वीडियो से ज़्यादा ऑडियो क्वालिटी मायने रखती है। ठीक है, तो अभी मैं यहाँ पे हूँ, इस जगह पे हूँ, लगभग इसका 20 मीटर की रेंज है। थोड़ा मैं यहाँ आ जाता हूँ। ठीक है, इस जगह पे आ जाता हूँ, यहाँ पे मैं आप लोगों से बात कर रहा हूँ। अगर मुझे लग रहा है जहाँ तक कि आप लोगों को आवाज़ अच्छी आ रही होगी, क्योंकि ये मैंने खुद ने जो कि इसका जो मैंने इसको पहले यूज किया है उसके बाद मैं आप लोगों के साथ में इसका वीडियो शेयर कर रहा हूँ। अभी इस जगह से भी मैं आप लोगों को, देखो मैं खुद कैमरे में नहीं दिख रहा हूँ, मेरे हाथ पता नहीं मैं थोड़ा दिख रहा हूँ, लेकिन यहाँ तक भी अगर इसकी रेंज है तो ये बहुत ही अच्छी रेंज है। यहाँ तक इसका जो कि वीडियो मतलब ऑडियो क्वालिटी अगर अच्छा आ रहा है। थोड़ा मैं यहाँ से घूम के देख लेता हूँ, अगर घूम के मैं बात करता हूँ तो कैसी आवाज़ आती है। तो दोस्तों अभी मैं घूम चुका हूँ और लगभग ये दूरी होगी 15 मीटर, 15 नहीं 20 मीटर, आराम से 20 मीटर है। मैं पूरा माप रखा हूँ, इससे जो अपना इंची टेप आता है उससे मैंने माप रखा। आराम से मैं अभी 20 मीटर पे खड़ा हूँ और 20 मीटर पे मैंने अभी देखिए यहाँ से देखिए मैं घूम गया हूँ। अच्छा बताइए आप लोगों को आवाज़ आ रही है? वैसे मैं टेस्टिंग कर लूँगा लेकिन फिर भी। तो अब फाइनली थोड़ा सा और जाता हूँ मैं,
हाँ, अब मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ, अगर आप अब जो कि बैक साइड घूमेंगे यानी कि पीछे मुंह करके घूमेंगे तो आप लोगों को आवाज़ें नहीं आएगी, ठीक है। अभी जैसे मैं सामने हूँ तो मेरी आवाज़ आ रही है, लेकिन मैं पीछे घूम जाऊँगा ऐसे तो शायद मुझे नहीं लग रहा है कि आवाज़ आएगी, क्योंकि मुझे पता है कि इसमें जो कि ऑडियो क्वालिटी का जो कि मैं ये नहीं बोल रहा हूँ ये बेस्ट माइक है, लेकिन दूरी बहुत ज़्यादा होगी, तो इतनी दूरी में तो कोई दूसरा माइक भी काम नहीं करता है, तो ये माइक बेस्ट माइक है। अगर मैं यहाँ से घूमता हूँ तो भी आवाज़ आ रही है। तो चलिए इसकी फाइनल टेस्टिंग कर लेते हैं। अभी मैं थोड़ा सा और जाऊँगा, यहाँ से लगभग 10 फीट और पीछे जाऊँगा, ठीक है। फिर बाद में आप लोगों को बताएंगे भाई कैसी आवाज़ आती है। तो अभी दोस्तों मैं 10 फीट आगे आ चुका हूँ। यहाँ पे देखिए मैं घूम गया हूँ। यहाँ पे देखिए दोस्तों मैं देखिए खड़ा हूँ 10 फीट यानी कि वहाँ से यानी 20 फीट यानी कि मैं 25 फीट पे हूँ अभी, और आप लोगों को आवाज़ आ रही होगी। और तो इस क्वालिटी में ये माइक है जो कि काफ़ी अच्छा माइक है। तो अभी मैं आप लोगों के साथ बातें करता आ रहा हूँ, ठीक है। माना कि यहाँ पे मेरे धुआं हो रहा है यार, मच्छर आ रहे हैं, तो भाई धुआं हो रहा है यहाँ पे नीचे, तो धुएं की वजह से मेरी वीडियो क्वालिटी ख़राब ना हो जाए। धुआं हट जा। तो भाई धुआं कितना हो रहा है यार, तो धुआं तेज़ी से हो रहा है। तो अच्छा, मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ भाई आपको वीडियो क्वालिटी कैसी समझ में आई होगी, तो भाई समझ में आई होगी तभी आप इसे परचेज़ कीजिएगा। अच्छा, मैं आप लोगों से एक बात बोलना चाहता हूँ, कभी कभी जब हमें ना कोई चीज़ खरीदते हैं ना तो हम बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। एक चीज़ ध्यान रखना, कभी हम कोई भी माइक खरीदते तो हम परेशान हो जाते हैं, क्योंकि जब हम खुद नहीं चलाए होता ना तो हमें परेशानी हो जाती है, क्योंकि अगर हमने मंगा लिया तो रिटर्न नहीं होगा, रिफंड नहीं होगा, टेंशन रहती है। तो मैं कुछ बातें करूंगा कौन से मोबाइल में सपोर्ट करता है। अभी मेरे पास OnePlus का मोबाइल है, पहले पता नहीं एक छोटा माइक आता था 1000 रुपये का, तो उसको मैंने उसमें लगाया था तो वो काम ही नहीं कर रहा था। उसके लिए हमें ओपन कैमरा वगैरह ऐसे डाउनलोड करने पड़ते हैं। लेकिन ये ग्रीनोरा का जो माइक आता है इसमें बिना ओपन कैमरा के भी इसको हम काम में ले सकते हैं, यानी कि बिना ओपन कैमरे के भी ये माइक काम करता है। और इसका ये देखिए साथ में ऐसे मतलब 2 माइक रहते हैं, ये काम करते हैं। ये मैं आपको लिख के दे रखा हूँ, मेरा OnePlus Nord C2 मोबाइल है और मैंने इस माइक की टेस्टिंग Redmi Note 8 में भी करी थी, वीवो के मोबाइल में भी करी थी। सारे मोबाइल्स के अंदर ये सपोर्ट करता है, सपोर्ट करता है ये माइक। और मैं इसको थोड़ा देख लेता हूँ, इसमें देखिए ये माइक सपोर्ट करता है और बहुत अच्छी आवाज़ भी आती है इसकी। मैं तो बस यही कहना चाहता हूँ आप लोगों से, भाई आप लोग इसी माइक को ही मंगाए, इसी माइक को ही आप लोग परचेज़ करें। और भाई थोड़ा शाम का समय है तो वीडियो क्वालिटी थोड़ी सी। अच्छा, एक बात बताऊँ मैं आप लोगों को, कभी कभी हम जब वीडियो बनाते हैं ना, अगर हमारा जो कि वीडियो मोड अगर पोर्ट्रेट में रहता है तो हमें मतलब है ना, हम अपन खुद को, जैसे कि मैं आपसे बात कर रहा हूँ 1 2 1 2, तो कभी कभी क्या होता है कि अपन 1 जैसे मैंने बोला 1 तो मैं बोलूँगा ऐसे करूँगा 1, तो मेरी आवाज़ या तो मेरी आवाज़ पहले आ जाएगी या 1 पहले आ जाएगा। मतलब आवाज़ मैच नहीं होती, एक्चुअल मैच नहीं होती। जैसे हम बोल कहाँ रहे हैं, हमारी होठ कहाँ हिल रहे हैं, तो ऐसी शिकायत पहले रहती थी वो दूसरे माइक के अंदर, जो कि इसमें नहीं है। ये पोर्ट्रेट मोड के अंदर भी वीडियो और ऑडियो बराबर लेवल से कैप्चर करता है इस माइक की, ये जो ख़ास बात है। तो प्लीज़ दोस्तों आप लोगों को वीडियो समझ में आया होगा तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। चलिए थोड़ा सा एक बार और लास्ट टेस्टिंग कर लेते हैं। तो अभी मैं यहाँ पे हूँ, इस जगह पे हूँ, और इस जगह पे मैं देखिए बहुत ज़्यादा धुआं हो रहा है, वीडियो क्वालिटी ख़राब आ रही होगी। वैसे इसमें कैमरे में कोई कमी नहीं है, लेकिन धुआं हो रहा है तो आप लोगों को पता है धुआं सी है जिंदगी, धुंधला सा ख्वाब है, ना जाने कहाँ खो गई वो खुशी, जहाँ दिल की बात है। धुआं सी है जिंदगी,
धुंधला सा ख्वाब है तेरा, यानी कि दोस्तों कुछ लाइनें आती हैं जो कि मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूं। और इस जगह पे मैं खड़ा हूं तो यहाँ पे भी अगर इसकी क्वालिटी आप लोगों को सुनाई दे रही है तो ये आप लोगों के लिए बेस्ट माइक है। हेलो हेलो हेलो, क्योंकि यहाँ पे भी अगर आप लोगों को ना अच्छी आवाज़ आ रही है ना तो भाई आपको यही लेना चाहिए, ठीक है। तो हम थोड़ा और आ जाते हैं यहाँ पे, लेकिन इस जगह से हम बराबर पीछे घूमेंगे। तो पीछे की तरफ हम घूम रहे हैं तो आप लोगों को आवाज़ आ रही होगी, क्योंकि पीछे एक्चुअली मैं आप लोगों को एक बात बताऊं, पीछे मैंने इसको अच्छी टेस्टिंग करी थी। हमारी एक दीवार थी, दीवार से आगे हमने इसको रिसीवर को रखा था और दीवार से इस साइड हमने मोबाइल को कैमरे को हमने कनेक्ट किया था, ठीक है। तो ऑडियो क्वालिटी सेम आ रही थी और बेहतर ऑडियो क्वालिटी आ रही थी, यानी कि इतनी अच्छी ऑडियो क्वालिटी आ रही कि आप लोग सोच भी नहीं सकते। तो भाई लोगों, आप लोगों को यही माइक परचेज़ करना चाहिए अगर आप लोगों के पास बजट है तो। और इसकी प्राइस है लगभग 2700 रुपये, मतलब यानी कि 2700 एवरेज आप लोगों को 2700 देखना है, या फिर कम ज़्यादा होती रहती हैं। और ये माइक आप लोगों के लिए बेस्ट रहेगा। मिलते सभी को नेक्स्ट वीडियो में। बहुत दूर हूँ मैं अभी। अच्छा, आप लोगों से एक बात बोलनी थी। मैं जैसे यहाँ पे हूँ, ठीक है, मैं इस जगह पे हूँ और मैं यहाँ बैठ गया हूँ। अच्छा, मैं अगर इस जगह से बात कर रहा हूँ और इस जगह से मैं बैठा हूँ और आप लोगों को मेरी आवाज़ आ रही है ना, तो भाई बहुत ही कमाल की बात है। फाइनली मैं इस जगह पे हूँ, दूरी बहुत ज़्यादा है तो मैं यहाँ पे भी जाकर अगर टेस्टिंग करता हूँ इस जगह से भी मैं आप लोगों से बात करूं और आप लोगों को मेरी आवाज़ आ रही है तो भाइयों बहनों, ये आप लोगों के लिए बहुत अच्छा माइक रहेगा। तो चलिए। ओ भाई, मज़ा आ गया यार, इसकी टेस्टिंग करने के बाद तो बहुत अच्छा लगा। तो दोस्तों, मैं आप लोगों से क्या बोलूं, थैंक यू गाइस। मिलते सभी को नेक्स्ट वीडियो में। और वीडियो कैसा लगा, थोड़ा अलग सा लगा होगा भाई, मज़ा आ गया। धन्यवाद।